हेलो मिस्टर रजनीश जी, आपके पापा जी ने आपको याद किया है, कृपया फ़ोन उठाइए। रजनीश जी, राम राम जी, आपका फ़ोन बहुत देर से बज रहा है। हेलो मिस्टर रजनीश साहब, प्लीज़ पिकअप द कॉल। आपके दोस्त का कॉल आया है रजनीश जी, अगर आपके पास 1 मिनट समय हो तो प्लीज़ फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए। हेलो मिस्टर रजनीश जी, प्लीज़ पिकअप द कॉल। आपके चाहने वाले आपको दिल से याद किए हैं रजनीश जी, कृपया करके फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए ना।